जब भी हम घर साफ करते हैं, तो हमारे घर से बहुत सरे वेस्ट मेटरियल निकलते हैं, आज ऐसे ही मैं एक डियावेई लेके आई हूँ, जो प्लास्टिक बोटल्स को यूज़ करके हम लोग बनाने बाले हैं, मिनी प्लांटर्स, तो चलिए देखते हैं, नमस्कार मैं हूँ सुनी तरह, वेल्कम बेक टो सुनतरा स्वार्ट, यहां मैंने एक प्लास्टिक बोटल्स को इस तरह से कट करके, यहां पर देखे, फिक्स कर दिया और यहां पर गोल्डन कलर मैंने इसको पेंट कर दिया है, और सुखने के लिए रख दिया, आप दूसरा बोटल ले रहे है यहां पर मैं स्टिकर को फिल अप करके, यहां पर भी कुछ डिजाइन से इस तरह से मैं कट कर दूगी, यह देखे, कट हो चुका है, अब इसको भी हम पेंट कर देते हैं, गोल्डन कलर से और इसको भी ड्राय होने के लिए रख देते हैं, हम पहले इस तरह से सारे करके, फिर डेकोरेट करेंगे घर पर, तो यहां पर मैंने ठाट बोटल लिया है, और इसको इस तरह से कट कर रही हूं, जैसे आप देख पा रहे हैं, अगर आपको मेरी यह आइडियास अच्छा लगता है, तो ज़रूर एक लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, और शेर की मिल जाएगा, देखिए, बहुती एजी समय यहां पर डिजन्स बना रहे हूं, और छोटा-छोटा बढ़ा डर्स देके, बहुती प्यारा लग रहा है, आप इस तरह से छोटे-छोटे चीज को डेकोरेट कर सकते हैं, यहां पर देखिए, यहां पर देखिए, यहां पर दे कर रहे हूं, ताकि यह अच्छे से ठीक हो जाए, फिट हो जाए यहां पर, यह देखिए, हो चुका है, अब यह सारे मेरे बन चुके हैं, यहां पर मैंने एक और जो ग्लास का आता है, लसी ग्लास का उसको लिया है, और मैंने पहले से ही पंदरा दिन, मोर दिन 15 देसे में पानी में रखा था, तो मोनी प्लांट का वो सारे रूर्स आ चुके हैं अभी, अभी मैं उसको यहां पर प्लांटिंग के लिए लगा रहे हूं, देखिए कितना प्यारा लग रहा है, आप इस तरह से डोर फ्रेम में लगा सकते हैं, वाल पर लगा सकते हैं, और इंडोर आ यह सारे आप भी बना के देखिए, आपको भी बहुत अच्छा लगेगा, वैसे भी कहते हैं, मोनी प्लांट्स जो है पोजिटिविटी लाता है घर पर और इसका जो है अक्सिजन प्रोवेट करता है, तो यह सारे चीज आपको लाबदायक है, और यह जो है आपका अच्छे लगेगा, देखिए मैं यहां पर थोड़ा सा छोटा सा क्लॉथ यूज करियों कि हम जब इसको घर में रखते हैं तो मीट्टी जो है ड्रॉप आउट होता है जब भी हम पानी डालेंगे, तो इसलिए में वहां पर एक प्लॉथ रखा है ताकि पानी हो सकता है वह भरके इस तरह से यहां पर प्लांट लगा दिया है आपको कैसे लगा ज़रूर बताइए थैंक्ट्यू फोर वाचिंग